ये देखो सरसों, ये इस तरीके से ओलावृष्टि के कारण टूट फूट गई है। टूटे और खेत में देखो ये इतना पानी है। टूट के सारा है। ये तालाब क्या पड़ जाएगा तो? ये देखो इतना मोटा पेड़ है ये सरसों का, ये यहाँ से डायरेक्ट ओलावृष्टि से डायरेक्ट टूट गया है ये। वो वहाँ आई तार नीचे एरिया ना मोटा यार, आगे वो फ्लड ये देखो आगे इसी ये देखो चारों तरफ पानी पानी हो गया। सारा टूट के पड़ गए सरसों के। ये हालत है। ऊपर एक भी डाल जिस पे सरसों आ रही है, फूल वगैरह सब पत्तियां सब नष्ट हो गई। अरे देखा ना ये जिस जिंदगी जाएगा ना टूट गई। गवर्नमेंट कहे कि दो ये काय पट्टा देगा तेरी गवर्नमेंट ने देखा ना हां खा लेगा। टोट रहे थे होगी वीडियो बना रहे हैं ए मेरे सामरा 10 मिनट में ले गयो तो की करी जाए सावरान। भारी ओलावृष्टि से बहुत ज़्यादा नुकसान है सभी फसलों में, सरसों, चना, अफीम की तो कंडीशन नो वाओ। हम लोग ने सोचा